तने को पत्रकार तने देखा तो हो कार्य के उसका काम कार्य तनी हो ना हो समय के फल तने देखा तो उनके जी के नाम से दक्षिणा तने रखी नाम मुकेश बाबू ना निकले महाराज जी दक्षिणा रखो तो सियाइल बनी आई है ना चॉकलेट खिया तनी वहाँ का बात मानी कैडबरी चला हो मुकेश जी के नाम से तने देखा तो मुत्ताडी नाम मुकेश जी राव नाम बा राशि राव सिंह राशि होता है लोग सभी में गणेश जी भाई पढ़े आप जो उपाय या जो परिश्रम करते हैं इसमें अपेक्षित सफलता नहीं मिल पाती है। अब आप नया कार्य करने जा रहे हैं लेकिन आप अभी जिस कार्य को प्राप्त करना चाहते हैं वो अभी आपके भाग में नहीं होगा। आप बहुत जल्द परेशान और निराश हो जाते हैं और कभी बिना सोचे समझे कोई भी काम कर डालते हैं। इस वजह आपको नुकसान उठाना पड़ता है। आप खुद परेशानी में रहकर दूसरों को मदद करते हैं लेकिन वहीं पर मदद नहीं करते। और जिस कार्य का विषय